બોપનની અર્થે આપ જોઈ રહ્યા છો સ્પાર્ક ન્યૂઝ યાકોતપુરા ચુડીવાડાની ગલીના પાછળના ભાગે ડ્રેનેજની સમસ્યા પાછલા આઠ મહિનાથી થઈ રહી છે દિવસ રાત ડ્રેનેજનું પાણી નીકળે છે જાણે નદી વહેતી હોય સ્થાનિક મહિલાઓ દ્વારા આજે વિરોધ નોંધાવવામાં આવ્યો પાછલા આઠ મહિનાથી ડ્રેનેજનો નિકાલ નહીં આવતા આજે મહિલાઓ દ્વારા ચીમકી ઉચ્ચારવામાં આવી જો આનો કાયમી નિકાલ નહીં આવે તો વોર્ડ ઓફિસ ઉપર પહોંચી બોલ કરવામાં આવશે સ્થાનિક મહિલાઓનું કહેવું છે કે છેલ્લા એક વર્ષથી આ ત્રાસ સહન કરી રહ્યા છે ડ્રેનેજની વાસ

रह सकते ना सो सकते बच्चे बीमार बीमार हो गए इतनी गंदी बात आती है पूरा दिन पहले तो रात में निकलता था शाम को पानी आता था अब तो पूरा दिन निकलता रहता है समस्या ये पिछले एक साल से यही प्रॉब्लम चल रही है इतना पानी निकलता है कि अब तो इतनी बास आती है कि हम घर में बैठ के खाना भी नहीं खा सकते इतने कोई मेहमान आता है हमारे घर में कुछ प्रसंग होता है हमको बार बार सोचना पड़ता है कि हम क्या कर सकते हैं करिए करिए रजुआत भी करिए हमने कुछ भी निकाल नहीं आता इसका बस अब हमारे को इसका जल्दी ऐसी जल्दी निकाल चाहिए अगर कुछ नहीं होएगा तो फिर हम हल्ला बोल देंगे वोड ऑफिस पे क्योंकि हमने बहुत बार कंप्लेन भी है। करी है बहुत बार किया भी है आते चलिए मारते चले जाते और फौरन पीछा तुरंत वो लोग जाते ही ना पानी चालू हो जाता है हमको ये निकाल चाहिए जल्दी से जल्दी इसका निकाल चाहिए क्योंकि अब हम पूरा बिल्कुल कंटा गए हम लोग एकदम थक गए ये गंदगी से इतना रास्ता भी पूरा बंद हो गया है अच्छा। पत्थर भी पत्थर है पत्थर का भी हमने इतनी बार अर्जी दी है कोई गली में अभी आता नहीं कोई बताता नहीं कोई कुछ करता ही नहीं है आते देखते चले जाते फिर बाद में कोई भी नहीं आता बच्चे गिरते हैं और, और गाड़ी वाले भी गिर जाते हैं पत्थर ऊंचे नीचे कितनी गंदगी देखो तुम ना दिखा देख सकते ये कितनी गंदगी इधर बाजू पे देखो ये ये पूरा रास्ता ही नहीं है हम इधर से अगर हमको जाना होता है तो हमको ऐसे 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 अब ये बुजुर्ग लोग कैसे जाएंगे हम तो फिर भी इधर से चले जाएंगे बुजुर्ग लोग कैसे जाएंगे हमको जाना होता है हमको दस बार सोचना पड़ता है हम गली में से बाहर भी नहीं निकल सकते इतना हमको सोचना पड़ता है इधर से जाने आने में इतनी गंदगी ये देखो यहाँ पे से देखो निक, निकलता ही रहता है पूरा दिन ये पानी निकलता रहता है ये रोज का है हमने कितने पिछले एक साल से हम कंप्लेन करते कोई इसका निकाल आता नहीं है कुछ भी नहीं होता इसका बस अब इसका निराकरण चाहिए हमारा अभी ये नहीं होगा अगर नए पाइप नहीं नाखेंगे नहीं करेंगे हम वार्ड ऑफिस पे जाएंगे पूरी मोहल्ले की लेडीज जाएंगे अल्लाह बोलेंगे फिर बाद में कोई हमारे को पे ऑब्जेक्शन नहीं कुछ पूरा चूड़ी वाली गली के पीछे का हिस्सा है यहाँ से यहाँ पे बरस से गटर भराती है कि जिसका कोई नि, निकाल आता है नहीं आते और चले जाते सलिए मार के तो ये साफ कराओ नहीं तो फिर हम आके न हल्ला बोल करेंगे कितना टाइम दिया समस्या एक बरस थी ના લોકો પણ માંદા થઈ જાય છે ઘરી ઘરે સલિયા મારીને જતા રે છે નાના નાના બાળક ને તકલીફ થાય છે કેટલા ટાઈમ થી આ સમસ્યા છે કઈ નિકાલ જ નથી આવતું આનું

જતા રહે છે અને બે દિવસ બી થતા ને પાછી ભરાઈ જાય છે એવું ચાલે છે કાયમ સાબરમતી જેવું રહી છે તો તમારી શું માંગ શું છે હવે હા અમે આ નહીં તો ઓફિસ જઈને અમે હલ્લા બોલ કરીશું આઈને સાફ કરી છે એને કાયમની આ કાયમની આ જે જાય